हेलो दोस्तों, अभी कुवैत में रात के 8 बज रहे हैं और देखिए हमारे कबूतर कैसे मिनी जू में आराम फरमा रहे हैं। दोस्तों ये देखिए हमारे कबूतर कैसे मिनी जू में आराम फरमा रहे हैं। रात के समय देखिए नज़ारा, रात का नज़ारा ये देखिए कैसे सब आराम कर रहे हैं। हमारे मिनी जू में कबूतर कैसे लग रहे हैं। हमारे शमसी कबूतर, अपने इंडिया में बोलते हैं सूरजमुखी कबूतर, इनको एकदम आराम फरमा रहे हैं। सब अपना मस्त मज़ा होकर काट रहे हैं।